हेलो गाइस, देख रहे हैं इस वीडियो में। देखिए देखिए कैसे ट्रीटमेंट किया जा रहा है नेक का। जो देखिए, देख रहे हैं ना। देखिए कैसे ट्रीटमेंट किया जा रहा है। जो देखिए, ये देखिए गर्दन को कैसे घुमा दी। अब देखिए बैक का हो रहा है, कमर का दर्द। देखिए, यस, देख रहे हैं ना। ये देखिए सर्वाइकल। अगला वीडियो देखने के लिए लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं अगला वीडियो में। बस।